था। तो वो क्या इशू था, जो इशू मैं आप लोगों को बताना, बाइक का जो बेंड पाइप है, बेंड पाइप में यहाँ कैटालिटिक कन्वर्टर हो गया है लूज। सो हेलो यूट्यूब, कैसे हो सब। तो एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो जैसा कल आप लोगों ने देखा था कि मेरी हंटर 350 में इशू आ रहा था, तो वो क्या इशू था, जो इशू मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था। तो पहले करते हैं बाइक बंद और फिर मैं आपको ब्रीफली डिस्कस करता हूँ। तो भाई मेरी बाइक का जो बेंड पाइप है, बेंड पाइप में यहाँ पे कैटालिटिक कन्वर्टर होता है, वो कैटालिटिक कन्वर्टर हो गया है लूज़ और वो अंदर ही वाइब्रेशन मार रहा है। सबसे गंदी चीज़ जो रॉयल एनफील्ड वालों की लगी, ये इतना सा टुकड़ा, बस यहाँ तक का ये टुकड़े के ये 25,000 चार्ज करते हैं भाई, बहुत ही गंदी चीज़ है। उसके अलावा कैटालिटिक कन्वर्टर ख़राब हुआ है। गाड़ी की 3 साल की वारंटी आती है। अब जा रहा हूँ शोरूम जाके लगेगा पता कि इसका वो क्या रिप्लाई देते हैं, क्या रिस्पॉन्स रहता है भाई, और कैसी क्या रहता है। मेरी गाड़ी में ये इशू आया है, और अगर कल को ये इशू आप लोगों के साथ आए तो उससे कैसे अपन को रिजोल्यूशन, मतलब उससे कैसे रिजॉल्व करना है, और क्या अपन को आगे से रिजोल्यूशन लेना है कि भाई हाँ अब इसको वैसे रखना है और कैसे रखना है। मेरी गाड़ी भाई मैं बहुत प्यार से रखता हूँ। इतने टाइम से वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि मैं बाइक को एनालाइज़ कर रहा था, पर प्रॉब्लम आ गई है। और अब एनालाइजेशन जो मैं कर रहा था उसमें भी मेरा दिमाग ख़राब हो रहा है। अब इसके बेंड पाइप से आवाज़ आ रही है। शोरूम ले जाऊँगा, शोरूम ले जाके दिखाऊँगा कि भाई क्या इशू है। एक बार आप लोगों को सुना देता हूँ, ये देखो। इसमें कुछ बजने की आवाज़ आती है जब ये चलती है। तो चलो चलते हैं सीधा शोरूम और वहाँ जाके बात करते हैं कि क्या इशू है इसमें। तो अभी शोरूम आ गया, देखते हैं क्या प्रोसेस रहता है। इनने बाइक का जॉब कार्ड तो बना लिया, और जैसा मैं बताया था इसका जो बेंड पाइप है ये यहाँ से लेके यहाँ तक का, ये इसका प्रोसेस करेंगे आगे। भैया जॉब कार्ड बना रहे हैं, अभी देख रहे हैं, किलोमीटर पूरा देख रहे हैं, और फिर ये मेरे को बताएंगे क्लेम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये बिल उनने मेरे को वहीं दे दिया था, पर मैंने सोचा ये क्यों ना आप लोगों को अलग से वीडियो में दिखा जाए। तो भाई इस बिल में देखो, इसमें पार्ट अमाउंट नहीं लिखा, लेबर अमाउंट कुछ नहीं, क्योंकि अपना बस एक जॉब कार्ड खुलवाया है। सिंपल सा जॉब कार्ड है, जो जॉब कार्ड को इनने खुलवाया है, यहाँ अपने सिग्नेचर करा है, और उसके बाद ही इनकी डिटेल रही, इनकी डीलरशिप की डिटेल, और दैट्स ऑल। ऊपर थोड़ी मेरी पर्सनल डिटेल है इसलिए मैंने हाइड कर रखा है, बाकी आप ये देख सकते हो। बस ये ही एक पन्ना दिया और इस पन्ने पे सारी डिटेल दे रखी है। अब ये मेरे को शाम तक का टाइम बोला है, शाम तक मेरे को बता देंगे। तो जैसा कि देखते फिर शाम तक क्या रहता है, फिर ये लोग मेरे को क्या रिस्पॉन्स देते हैं और क्या चीज़ें बताते हैं मेरी बाइक में प्रॉब्लम। तो शाम तक का वेट करते हैं, और अगली वीडियो इसकी आ जाएगी और मैं आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा रॉयल एनफील्ड की साइलेंसर प्रॉब्लम के बारे में।